माइक्रोवेव बहुत ज़्यादा साउंड करता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, या फिर माइक्रोवेव में जो है स्पार्किंग की दिक्कत है, या फिर माइक्रोवेव जो है करंट मारता है बार बार, तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। फिलहाल अभी जो दिक्कत है आपके सामने आपको नज़र आ रहा है कि बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है माइक्रोवेव। इसमें जो दिक्कतें आती हैं साउंड से रिलेटेड जो भी दिक्कत है मैं आपको दूर कर दूंगा। प्लस इसमें क्या है, स्पार्किंग होती है, आवाज़ बहुत मतलब जो है आग जल जाती है, तो उससे वो जब जलती है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आपको करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको क्लियर कर दूंगा, आपको बस इस वीडियो को पूरा वॉच करना है। अभी फिलहाल मैं स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद आप साउंड सुने इसका। तो ये सैमसंग का माइक्रोवेव है, इसको मैंने स्टार्ट कर दिया यहाँ से, और उसके बाद आप साउंड सुने ये। तो ये जो है इस तरीके से साउंड करना है, मतलब इसका फ़ैन जो है यहाँ पे फिलहाल अभी फ़ैन की दिक्कत है, बाकी मैं इसमें जो है स्विंग मोटर वगैरह जो भी दिक्कत दे रहे हैं वो सबको चेक करके दिखाऊंगा। प्लस इसमें माइक्रोवेव में जो भी दिक्कत आती है आवाज़ से रिलेटेड, या फिर स्पार्किंग से, या फिर आग जल जाती है तो वहाँ पे क्या दिक्कतें होती है, या फिर करंट मारता है माइक्रोवेव, हर एक चीज़ मैं आपको डिटेल से समझा दूँगा। फिलहाल इसमें जो है अभी फ़िलहाल जो आवाज़ आ रही है वो फ़ैन की, वो आपको नज़र आ रहा है कि फ़ैन में जो है इसमें ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, चेंचे की आवाज़ आ रही है। तो इसको क्या है, सबसे पहले ओपन करना है, आप देखें साउंड। तो इस तरीके से ये साउंड कर रहा है। इसका जो ब्लेड है, ब्लेड बहुत ज़्यादा डस्टी है, इसको भी आप ठीक कर दें। इसके बुश में क्या है, जंग मतलब बहुत ज़्यादा जंग खा गए हैं, इसी वजह से ये आवाज़ कर रहा है। तो इसमें क्या है, ऑयल डालेंगे, और आगे भी आपको ऑयल डालना है, ये आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्री हो गया। और फिर उसके बाद क्या करना है, आगे जो वो होता है मतलब आगे की साइड भी आपको ऑयल डाल देना है। तो इससे क्या होगा, फिर आवाज़ जो आ रही है मतलब जो भी साउंड आ रहा है वो साउंड नहीं आएगा। आप इस तरीके से इसमें उसके अंदर ऑयल डाल देंगे, और उसके अंदर जो एक होल होता है इसको आप हल्के से इसको प्रेस करेंगे, दबाएंगे, उसके बाद जो ऑयल होगा वो अंदर चला जाएगा। अंदर की साइड जब चला जाएगा तो उसके बाद इसमें जो भी मतलब डस्ट होगा या फिर जो भी जंग लगी होगी वो ठीक हो जाएगी। और उसके बाद जो सिस्टम मतलब जो है आपका आवाज़ कर रहा है वो नहीं करेगा। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद आप सुने इसको कि अब आवाज़ साउंड नहीं कर रहा है। तो अभी आप देख रहे हैं बिल्कुल साइलेंटली है, कोई साउंड नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है। अभी जो आवाज़ की दिक्कत थी वो सिर्फ ये थी कि इसके अंदर जो मतलब इसका फ़ैन था, जो मोटर थी वो आवाज़ कर रही थी, इसके बुश आवाज़ कर रहे थे। अभी फ़िलहाल एकदम ओके, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप आवाज़ की जो दिक्कत है उसको दूर कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको मैं पूरा कंप्लीट होने देता हूँ, उसके बाद मैं नेक्स्ट टॉपिक पर आता हूँ। तो यहाँ तक बिल्कुल ठीक है, और ये हीटिंग भी अच्छे से निकाल रहा है। अगर फ़ैन नहीं चलता है आपका तो माइक्रोवेव ख़राब होने के मैग्नेट्रॉन ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, हीटिंग और नहीं हुई तब ये दिक्कत आती है। तो अभी आप उसके बाद देखें कि आपका जो अंदर स्पार्किंग होती है, करंट मारता है, तो वहाँ पे क्या होता है, इसका जो पेंट होता है चला जाता है, गल जाता है पेंट, और वहाँ पे क्या होता है बहुत ज़्यादा मतलब जो होता है स्पार्किंग होती है या फिर करंट मारता है। तो उस समय आप क्या करें, पेंट कर दें इसमें अच्छे से, पेंट करके उसके बाद जो दिक्कत है आपकी दूर हो जाएगी। क्योंकि जब कार्बन होता है बॉडी में, कहीं भी कार्बन हुआ, कहीं भी जंग लग जाती है तो वहाँ पे करंट मारता है। तो आप वहाँ पे पेंट कर दें, या फिर कोई जो टेप होता है, डॉक्टर वाला टेप होता है, वो टेप लगा दें, उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाए। मतलब बॉडी के बाहर, अंदर तो आपको पेंट ही करना है, ऐसा नहीं कि वहाँ पे टेप लगा दें। अंदर आप पेंट करेंगे अच्छे से, इसको साफ करके अच्छे से रेगमाल से, उसके बाद ओरिजिनली पेंट करेंगे, तभी ये दिक्कत दूर होगी। क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जब इसका पेंट चला जाता है फिर इसके बाद ऐसा होता है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पार्किंग भी होती है, या फिर आपने जो है पेंट जब आपका गलने लगता है जैसे कि तब दिक्कत आती है। तो आप इस तरीके से यहाँ पे पेंट कर सकते हैं। जब पेंट कर देंगे उसके बाद जो दिक्कत है करंट की, वो करंट नहीं मारेगा, स्पार्किंग भी नहीं होगी। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें जो है स्पार्किंग इस तरीके से करता है। आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा मतलब स्पार्किंग होती है, आग जल जाती है अंदर, तो वो क्या रीज़न होता है। तो आप क्या करेंगे, तो वहाँ पे जब आपका अगर बहुत ज़्यादा कार्बन होगा तब भी ये दिक्कत आती है, प्लस आपका जो मैग्नेट्रॉन होता है वो भी दिक्कत देता है। वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ क्लियर कर दूंगा। उससे पहले क्या होता है, माइक्रोवेव में जब इस तरीके से बहुत ज़्यादा मतलब अंदर से ये दिक्कत आती है तो आप क्या करें, ये एक प्लेट लगी होती है इसमें इस तरीके की, अगर ये प्लेट मतलब गलने लगती है, ख़राब होने लगती है, एक पत्ती टाइप होती है, तो इसमें क्या होता है, लॉग होते हैं, एक स्क्रू होता है, आप ओपन कर सकते हैं बहुत ईजिली, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। तो जब ये गलने लगती है तब ये दिक्कत आती है, ये ख़राब होने लगती है तब ये स्पार्किंग होता है। या फिर आप कोई जो बर्तन है ऐसा, जैसे कि लोहे के बर्तन यूज करते हैं, जंग लगे बर्तन यूज करते हैं, तब भी स्पार्किंग करता है, तब भी बहुत ज़्यादा साउंड होता है। तो आप उसको देख लें। उसके बाद आपको जो है, अगर ये जो दिक्कत है प्लेट की, तो प्लेट आप रिप्लेस कर दें, मतलब इसकी जो पत्ती है इसको आप चेंज कर दें, उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। उसके बाद आपको देखना है जो मैग्नेट्रॉन होता है, अगर इसके अंदर के जो आगे जो इसकी नोक है आप देख रहे हैं, अगर ये नोक बहुत ज़्यादा मतलब दिक्कत देती है, ऐसा है जब ये ख़राब होने लगती है अंदर से, तब ये बहुत ज़्यादा स्पार्किंग करती है नोक।
जो मैग्नेट्रॉन में आगे जो मतलब आगे हीटिंग के लिए काम आती है। तो अगर ये खराब होती है तब भी ये दिक्कत आती है। उसके बाद आप ट्रांसफार्मर देखें, उससे भी अगर स्पार्किंग होती है, वायर वगैरह जल जाता है, वायर कोई शॉर्ट होता है तब भी वो आग निकलती है, धुआं से निकलता है। तो उसको भी आप देख लें अच्छे से कि जो है आपका ट्रांसफार्मर हो सकता है, मैग्नेट्रॉन हो सकता है, ये सारी चीज देख लें। उसके बाद ये साउंड सुने आप, इस तरीके का साउंड आ रहा है। तो अगर इस तरीके का साउंड आ रहा है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको पीछे जाना है, स्विंग मोटर के जो एक पेंच होता है, इसको एक दो पेंच होते हैं, स्क्रू लगे होते हैं, उनको खोलें और लॉक हटाएं। उसके बाद जो स्विंग मोटर होती है ये दिक्कत देती है, तब ये दिक्कत आती है कि आपका जो नीचे जिसमें हम कोई भी प्लेट के ऊपर सामान रखते हैं वो मतलब मूविंग करता है। तो ये स्विंग मोटर होती है 220 वोल्ट एसी पे चलती है। तो आप इसको रिप्लेस कर देंगे, उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। क्योंकि ऐसा होता है जब ये खराब हो जाती है तो बहुत ज़्यादा साउंड होता है, तो आप उसको रिप्लेस कर दें, उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।